आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ अमेज़न के जंगल में पाए जाने वाले जीव के असली आवाज़ के साथ। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन दबा दें। साला 2 कोड़ी का आदमी अकबर के सामने ऊंची आवाज में बात करेगा।